ये वीडियो देखिए, ये कुछ लोग जो हैं अपने बोट से जा रहे होते हैं, लेकिन उनको दूर से जो है एक कछुआ दिखाई देता है। वो बहुत ही बड़ा कछुआ है। तो ये लोग देखते हैं कि कछुआ जो है उल्टा पड़ा हुआ, तो ये लोग आते हैं, उसकी हेल्प करते हैं, क्योंकि जब कछुआ बड़ा हो जाता है तो उसकी इतनी ताकत नहीं होती कि वो अपने आप को पलट ले। तो वो जो है इंसान, वो जो है वहाँ पे अपनी बोट को आता है और एक साथी को और बुलाता है कि इसकी मदद करो मेरी। तो वो देखिए दोनों लोग जो हैं कछुए की मदद कर रहे हैं। वो ज़मीन में उसके जो रेत है वो गड़ी हुई है, लेकिन वो अपने आप को पलट नहीं पा रहा। तो दोनों लोग मिल के जो हैं, देखिए, ये इसके कछुए को पलट दिया। ये देखिए कछुआ ज़िंदा था और ये जाके बिल्कुल ज़िंदा हो गया। अब ये देखिए पानी में चला जाएगा। ये देखिए, ये होती इंसानियत कि इंसान को तो छोड़ो, लोग जानवर को भी अगर देखते हैं मुसीबत में तो उसकी हेल्प करते हैं। ऐसे इन दोनों के लिए लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा।